फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम लोग जा रहे हैं हमारे न्यू कैंपिंग साइट पे। अभी हम लोग करसवाड़ा में पहुंच गए हैं। करसवाड़ा से इधर से बहुत दूर है वो प्लेस। अभी हम लोग गोवा महाराष्ट्र बॉर्डर पर पहुंच गए हैं। अभी हमने गाड़ी इधर पार्क करी है और हम लोग अभी जा रहे हैं खाना खाने के लिए। हाय स्पाइना, हाय अंचलो, वेलकम टू ट्रैवल ड्रीम्स। वेलकम टू और हम लोग पहुंच गए अभी खाना खाने। और कनक देखो सो रही है, उठे ही रहते का। इधर का सबसे फेमस रेस्टोरेंट है ये। दोस्तों ये देखो फिश थाली, ये फिश है चनक और ये दोनों का थाली आ गया और हम लोग चिकन थाली ऑर्डर किया है। अभी हम लोगों ने ये चिकन थाली ऑर्डर किया है। ये देखो हमारी चिकन थाली। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा खाना इधर हम लोगों ने खाया। हम लोगों ने चिकन थाली लिया था और उन लोगों ने फिश थाली लिया था। बहुत अच्छा खाना था। कैसा था खाना? खाना डिलीशियस था और मेरे को अभी तो सोचते यार मैं सोच रहा हूँ कि सो और इसको गाड़ी चलाने दीजिए। कुछ खाने के लिए मतलब मसाला भी है, बहुत डिफरेंट टाइप्स के मसाले इधर मिलते हैं। अंडा लहसुन, हाँ वड़ा पाव का मसाला है ये। अभी हम लोग आंबोली घाट स्टार्ट किया है चढ़ना। अभी ये कितना किलोमीटर है आंबोली घाट? 15 किलोमीटर है आंबोली घाट। हमें मंकी मिल गए इधर आंबोली घाट पर, बहुत ही क्यूट है। हाय मंकी। हेलो मंकी। हेलो मंकी। कुकू बेबी मंकी, मम्मा बेबी मंकी। दोस्तों ये देखो ये आंबोली वाटरफॉल है। अभी हम लोग पहुंच गए आंबोली वाटरफॉल पे, लेकिन हम इधर रुकने वाले नहीं है क्योंकि हम लोग को आगे निकलना है कैंपिंग साइट पे। अरे कितने मंकी रे। फ्रेंड्स, अभी हम लोग हमारे कैंपिंग लोकेशन पर पहुंच गए हैं और ये देखो हमारा सेटअप रेडी है। बहुत ठंड भी है इधर यहाँ पे। और ये देखो हमारा सेटअप। देखो हमारे फ्रेंड का टेंट भी लग रहा है। अभी यहाँ पे ओपन किया है उन लोगों ने टेंट। अब हमारी ये लाइट लग रही है। वाह, बहुत उजाला हो गया। चेंज कर रहे हैं, मोड चेंज कर। ये देखो 3 मोड है इसमें। ओके, वेरी गुड। इट्स कोल्ड नो? हाँ, बहुत ही ठंड है यहाँ पे। ये अभी टेंट का इनॉग्रेशन कर रहे हैं। ये नया नया टेंट लिया है। हाय कनक, तुका टेंट लायक? बाय कनक, टेंट लायक तुका? तू हांगा रावता? फॅमिली येता सगली। ये देखो लाइटिंग हो गई हमारे कार की। अभी हमारा किचन खुल रहा है। ट्रैवल ड्रीम्स का किचन खुल रहा है अभी। ये देखो ट्रैवल ड्रीम्स दोस्तों। खुल जा टीम। ये देखो हमारे गाड़ी का किचन। हमारा चैनल का नाम यहाँ पे लग गया है, ट्रैवल ड्रीम्स। अभी कैंप फायर के लिए लकड़ियाँ ये इकट्ठा कर रहा है ये। सो रे आओ।
₹3 है फोन मी अंजलो कोणतरी दे मला ना बोलते हाँ तारा go inside ए वाह ओए रे सारखे भेटय हे पेटलो रकड़ो पेटलो भाई अभी हमारी चाय बन रही है तुमच्याकडे आम्ही पिता चाय आज हमारी चाय बन रही है यहाँ पे रात को। ये देखो चाय और ये उषा फैन हवा डालने के लिए अभी हम लोग लेके आए हैं। अरे वाह एक बार चले तो बंद ना हो। टेक्नॉलॉजी हमारी चाय अभी रेडी हो गई है। ये देखो चाय उबल गई चाय। दोस्तों अभी ये जो चाय बनाई थी ये देखो रेडी हो गई। अभी ये मेरा कप है ब्लैक वाला। आलो ना कपट्टले तू हाँ यस यम्मी चाय। ओ लो बोरून किती कळता आणि दिस इज माय चाय पिना आपण आईस पिता रांधून पुत्तरे ये ना अभी मैगी बन रही है यहाँ पे। कनक के लिए स्पेशली मैगी है। ये देखो ये मैगी खाने सोच रही है इसलिए इसको फिलहाल मैंने व्हाट हैपन ओके शी इज हंग्री। देखो देखो ये देखो मैगी ऑलमोस्ट हो गई है। मासे सामावा बाय खाता मैगी ना चिकन खाओचे काय नाही। आमचे कनक मैगी खा रही है अभी। मैगी हाँ तुका मैगीत जा हाँ खा बाई मैगी खा। यहाँ पे अभी डिस्को लाइट ऑन हो गई है। आता इकडे आवाज येत होता ना बिसनचा आहे तो स्पीकर लावला जातो कशाला शेती आहेत ना हा जनावर वगैरे लावले जाते आमचे मग तसं इकडे येत नाही ना तर कसं पण नाही इकडे येत नाही कारण की पाण्यामुळे येत नाहीत ना इकडे कशाला माहिती आहे आपण ते हे लावतो ना इकडे टेंट ये इसका फेवरेट है। विथ चिकन मैरिनेशन चालू है। ये देखो दोस्तों जिंजर गार्लिक पेस्ट सगळे ये गया दही कड अदला घालू घाल घाल। और ये देखो बीच में इसका डांस ये देखो फायर कैंपिंग। अभी हम लोगों ने ये चिकन मैरिनेट कर लिया है। अभी इसको रखेंगे करीब आधा घंटे के लिए रखेंगे। बाद में इसको फ्राई करके हम लोग खाएंगे। ये ऐसा रहता है और ये ऐसा ऑयल में उबलते हुए ऑयल में डालने का और ये ऐसे फ्राई करने का। ये है पकौड़ा कॉलीफ्लावर का पकौड़ा है ये। यहाँ आज हम लोग बहुत सारे डिश बनाने वाले हैं। ये देखो पकौड़ा
और बहुत ही अच्छे बने हैं, क्रिस्पी And yummy. Yummy भी बने हैं। Enjoying here. ए इधर डांस हो रहा है। अवैस अवैस दे नाचता मेरे को। Fire. You like पण only problem है लिस्ट का है दोस्तों ये देखो अभी चिकन जा रहा है ग्रिल पे, वो भी कोल के ऊपर। बारबेक्यू चिकन। बारबेक्यू चिकन, ये आज हमारा बारबेक्यू पार्टी। बहुत अच्छे से मैरिनेट हुआ है चिकन, अभी 2 घंटे से मैरिनेट हो रहा था और अभी हम लोग फ्राई करके खाएंगे। पटल हम गया था। ये किती रे? ये है किती म्हणतात रे? लिव्हर फ्राय किती म्हणतात ते का? लिव्हर फ्राय येता येता फ्रेंड्स, ये है लिवर फ्राई। इसको ऑयल में फ्राई किया है, कुणाल को बहुत पसंद है वो। अभी ये मिल्क बॉईल हो रहा है, हमारी बेटी के लिए मिल्क बॉईल कर रहे हैं। ये देखो शॉर्टकट तरीके से मिल्क बॉईल। दोस्तों ये देखो अभी हम लोग का टाइम हो गया है सोने का, और ये देखो अंजेलो स्पैना भी, और ये देखो रास्ता दिख रही है। कभी बोलेंगे जाके सो, क्योंकि सब कुछ अभी पार्टी का ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं और थोड़ा सा फायर बाकी है, ये ख़त्म करके सो जाएंगे। तो मिलते हैं कल के व्लॉग में। गुड नाइट दोस्तों।